ये वाइट तो बड़ा अच्छा लग रहा था कलर फिलिंग के बाद, लेकिन ये ऐश वाइट जो है ना, ये तो बड़ा डल डल कलर निकला। देख लो, ये निकला कलर ऐश वाइट का। ये ऊपर वाइट है, नीचे ऐश वाइट है। उन्होंने आख्या कि सानू वो ला के दे। हाँ जी, ये माशाल्लाह रगड़ाई हो रही है, इससे दीवार की ना फिनिश निकलेगी। जितनी अच्छी रगड़ाई है उतना अच्छा ये फिनिश निकालेगी माशाल्लाह। ये ज़बरदस्त तरीके से आपको नीचे नज़र आ रहा होगा पूरा कितना कितना ये इतनी इतनी रगड़ाई है अभी नीचे नीचे दीवार।